हेलो दोस्तों, मैं हूं ज़ीशान और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज मैं बात करूंगा हिचकी के बारे में, हिचकियां आने की वजह और उसका ट्रीटमेंट। क्योंकि बहुत सी बार ऐसा होता है कि हिचकियां इतनी आती है कि सांस लेने में परेशानी होती है और हिचकी आने की कई वजह हो सकती है। हिचकी आना हमारे शरीर का एक प्रोसेस है। वैज्ञानिकों के मुताबिक हिचकी का रिलेशन सीधे सांस से है और हमारे डाइजेशन प्रोसेस में गड़बड़ी और हलचल होती है तो हिचकी आना शुरू होती है। पेट और फेफड़ों के बीच मौजूद डायफ्राम और पसलियों के मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होने के कारण हिचकी आती है। यानी डायफ्राम के सिकुड़ने से फेफड़े तेजी से हवा खींचने लगते हैं, जिसकी वजह से किसी को भी हिचकी आ सकती है। या फिर इसके अलावा जल्दी खाना और बहुत ज़्यादा खाना, ज़्यादा मसालेदार चीज़ें खाना, गले में कुछ अटक जाना या फिर एसिड रिफ्लक्स का होना, तो इन वजह से आपको हिचकी आ सकती है। और इसके अलावा हिचकी को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? अगर आपके पास कोई मेडिसिन नहीं है तो आप एक गिलास ठंडा पानी धीरे धीरे पिए या कोई आइसक्रीम खा सकते हैं। इससे आपकी हिचकी काफ़ी हद तक बंद हो सकती है। या फिर कुछ सेकंड तक आप अपनी सांस रोक कर रखें। ऐसा 2-3 बार करें, इससे भी आपको कुछ हद तक आराम मिलेगा। और इसके अलावा अगर एलोपैथिक वे में बात करें कि कौन कौन सी मेडिसिन हम ले सकते हैं, एक टेबलेट आती है लाइफेन 10 mg में। इसको सुबह शाम में ले सकते हैं। इसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। और इसके अलावा एक सिरप आती है म्यूकेन जेल के नाम से। इसको भी आप ले सकते हैं सुबह शाम 2-2 चम्मच। और इसके अलावा दोस्तों, इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू सो मच।